કાશ્મીરમાં થયેલા આતંકી ઉગ્ર પ્રતિક્રિયા જોવા મળી હતી અનંતસિંહ સુખારામજી ટ્રસ્ટ દ્વારા હિન્દુ જાગેગા દેશ બચેગાના સૂત્ર સાથે મૌન રેલીનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું આ રેલી દરમિયાન વિવિધ સમુદાયના અગ્રણીઓ મહિલા સંગઠનો અને અનેક યુવાનો મોટી સંખ્યામાં જોડાયા હતા સૌએ હાથ પર કાળી પટ્ટી બાંધી અને હાથમાં દેશભક્તિની પ્રેરિત બેનરો લઈને આતંકવાદ સામે મૌન પ્રદર્શન કર્યું હતું મૌન રેલી પૂરી થઈ ત્યારબાદ સમગ્ર સમૂહે સુરત જિલ્લા કલેક્ટર કચેરી પહોંચીને કલેક્ટરને આવેદનપત્ર પાઠવ્યું હતું मेरा नाम सीमा गौड़ है और हम अनंत श्री सुखराम जी ट्रस्ट जोधपुर की सूरत शाखा की ओर से हम यहाँ जमा हुए हैं एकत्रित हुए हैं हाथों में काली पट्टी बांधकर मौन रैली निकाल कर कि जो 22 तारीख को पहलगाम में जो निंदनीय घटना हुई है जो आतंकवादियों ने जो पत्नी के सामने पति को मारा है बेटे के सामने जो पिता को मारा है हम उसका विरोध करने के लिए यहाँ एकत्रित हुए हैं और हम कलेक्टर श्री के द्वारा नरेंद्र मोदी जी को यहाँ ज्ञापन देना चाहते हैं कि आप आतंकवादियों को जड़ मूल से समाप्त कर देवे और हम मोदी जी से यही कहना चाहते हैं कि आप आगे बढ़ो हम आपके साथ हैं हम डरने वालों में से नहीं हम लड़ने वालों में से हैं जी आपका नाम मैं सरिता सिंगल अनंत सिंह सुखराम जी ट्रस्ट सूरत शाखा की तरफ से हूँ और जो जिस तरीके से बाईस अप्रैल को जो आतंकवादी हमला हुआ और छः दिन की नवविवाहिता के सामने जिस तरीके से उनके पति की हत्या की गई उसके लिए आज हर एक औरतों के बीच में क्रूर आक्रोश और पीड़ा है इसके लिए हम प्राइम मिनिस्टर अपने माननीय नरेंद्र मोदी जी से निवेदन करते हैं कि इन दोषियों को सख्त से सख्त सजा दी जाए और उनको हमारे नीत में कुछ बोला जाए